ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ, ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਣੇ ਯੂਟਿਊਬ ਚੈਨਲ ABC ਐਗਜ਼ਾਮ ਪ੍ਰੈਪ ਵਿਦ ਸ਼ੁਭਮ ਜੈਨ। ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਅਗੇਨ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਦਾ ਸਿਨੋਨੀਅਮਸ ਟੋਪਿਕ ਕਰਾਂਗੇ ਜੀ, ਠੀਕ ਹੈ। ਜੋ ਪ੍ਰੀਵੀਅਸ ਈਅਰ ਕੁਐਸਚਨਸ ਨੇ, PT ਪ੍ਰੈਸ B ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਜੀ, ਆਪਣਾ ਬੋਡੀ ਕੰਡਕਟ ਕਰਦਾ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਐਗਜ਼ਾਮ, ਉਹਦੇ ਰਿਲੇਟਡ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਦੇ ਟੋਪਿਕਸ ਤੋਂ ਸਿਨੋਨੀਅਮ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਆਏ ਹੋਏ ਆ ਆਪਾਂ ਉਹ ਡਿਸਕਸ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜੀ। ਆਲਰੇਡੀ 3 ਵੀਡੀਓਜ਼ ਆ ਚੁੱਕੀਆਂ ਨੇ, ਐਂਟੋਨੀਮਸ ਵੀ ਡਿਸਕਸ ਕੀਤੇ ਗਏ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ। ਨਾਓ ਆਪਾਂ ਸਿਨੋਨੀਮਸ ਦਾ ਪਾਰਟ 3 ਡਿਸਕਸ ਕਰਾਂਗੇ ਜੀ, ਠੀਕ ਹੈ। ਅਤੇ ਐਟਲੀਸਟ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਵਾਲੇ ਸਿਨੋਨੀਮਸ ਐਂਟੋਨੀਮਸ ਪਤਾ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਜੋ ਐਗਜ਼ਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਿਪੀਟਡਲੀ ਪੁੱਛੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹਨ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕੁਛ ਰਿਪੀਟਡ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਪਹਿਲੇ 2 ਵੀਡੀਓ ਜੋ ਆ ਚੁੱਕੇ ਹੈ, ਆਪਾਂ ਉਹਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਡਿਸਕਸ ਨਹੀਂ ਕਰਾਂਗੇ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਕਮੈਂਟ ਸੈਕਸ਼ਨ 'ਚ ਕਮੈਂਟ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਪੁੱਛਾਂਗੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਪੁਰਾਣੀਆਂ ਅਗਰ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਦੇਖੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਤਾਂ ਪਲੀਜ਼ ਕਮੈਂਟ ਕਰਕੇ ਦੱਸੋ। ਚਲੋ ਜੀ, ਸਟਾਰਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਆਪਾਂ ਆਪਣੇ ਫਸਟ ਵਰਡ ਨਾਲ, ਦੈਟ ਇਜ਼ ਅਬੇਟ। ਅਬੇਟ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੁੰਦਾ ਜੀ ਤੁਹਾਡਾ ਡੀਕਰੀਜ਼ ਹੋਣਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਐਕਚੁਲੀ ਮੋਸਟ ਐਪਰੋਪ੍ਰੀਏਟ ਆਂਸਰ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਦੱਸਣਾ ਜੀ, ਠੀਕ ਹੈ। ਵੈਸੇ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਰਿਜੈਕਟ ਵਰਡ ਵੀ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਲੇਕਿਨ ਇਹਦਾ ਮੋਸਟ ਐਪਰੋਪ੍ਰੀਏਟ ਵਰਡ ਯੂਜ਼ ਕਰੋਗੇ ਤੁਸੀਂ ਡੀਕਰੀਜ਼। ਅਬੇਟ ਕਰਨਾ ਮਤਲਬ ਡੀਕਰੀਜ਼ ਕਰਨਾ, ਘਟਾਉਣਾ, ਠੀਕ ਹੈ, ਰਿਡਿਊਸ ਕਰਨਾ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੈਗਾ ਜੀ ਤੁਹਾਡਾ ਕੰਸਿਊਮੇਸ਼ਨ। ਕੰਸਿਊਮੇਸ਼ਨ ਲਈ ਤੁਸੀਂ, ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਕੰਪਲੀਟਲੀ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਨਾਲ ਬਾਉਂਡ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹੋ, ਠੀਕ ਹੈ, ਮਤਲਬ ਕਿ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਲੈ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਕੰਪਲੀਟ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਆਪਸ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਇਹ ਮੈਰਿਜ ਰਿਲੇਸ਼ਨਸ ਲਈ ਵੀ ਯੂਜ਼ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਕੰਪਲੀਟ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ ਜੀ ਕਪਲ ਆਪਸ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਠੀਕ ਹੈ। ਤਾਂ ਕੰਸਿਊਮੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਅਲਟੀਮੇਟਲੀ ਕੰਪਲੀਸ਼ਨ ਜਿਹੜਾ ਇਹਦਾ ਆਂਸਰ ਆਏਗਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੈਗਾ ਜੀ ਵੋਕੇਸ਼ਨ। ਵੋਕੇਸ਼ਨ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ, ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹੜਾ ਵੋਕੇਸ਼ਨ ਅਪਣਾਇਆ ਹੋਇਆ ਜਾਂ ਓਕੂਪੇਸ਼ਨ ਦੀ ਗੱਲ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਵੋਕੇਸ਼ਨਲ ਕੋਰਸ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਵਾਲਾ ਕੋਰਸ ਕਰਕੇ ਫਿਰ ਕੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਕੋਈ ਵੋਕੇਸ਼ਨ ਅਪਣਾ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਤਾਂ ਵੋਕੇਸ਼ਨ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈਗਾ ਓਕੂਪੇਸ਼ਨ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੈਗਾ ਡੈਜ਼ੋਲਿਊਟ। ਡੈਜ਼ੋਲਿਊਟ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਮੋਰਲੀ ਤੁਹਾਡਾ ਡਿਕੇ ਹੋਣਾ, ਮਤਲਬ ਤੁਸੀਂ ਗਲਤ ਆਦਤਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੈ ਰਹੇ ਹੋ, ਠੀਕ ਹੈ, ਜਾਂ ਤੁਸੀਂ ਚੀਟ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਠੀਕ ਹੈ। ਤਾਂ ਡੈਜ਼ੋਲਿਊਟ ਮੀਨਸ ਇਮੋਰਲ, ਮੋਰਲੀ ਡਿਕੇ ਹੋਣਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੈਗਾ ਜੀ ਐਬਜ਼ਰ। ਐਬਜ਼ਰ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੁੰਦਾ ਰਿਨਾਊਂਸ ਕਰਨਾ, ਤਿਆਗ ਦੇਣਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਨੈਕਸਟ ਹੈਗਾ ਜੀ ਆਊਟਕਾਸਟ। ਆਊਟਕਾਸਟ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈਗਾ ਜੀ ਐਕਸਾਈਲ, ਠੀਕ ਹੈ, ਮਤਲਬ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਾਹਰ ਕੱਢ ਦੇਣਾ ਤੁਹਾਡੇ ਰਾਜ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ। ਐਕਚੁਅਲੀ ਇਹ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਹਿਸਟਰੀ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ, ਰਾਜੇ ਮਹਾਰਾਜਿਆਂ ਨੇ ਆਪਾਂ ਵਰਡ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਸੀਗੇ ਕਿ ਉਹ ਐਕਸਾਈਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦੇ ਸੀ, ਜਾਂ ਆਪਾਂ ਪੋਲੀਟਿਕਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਨੇ ਐਕਸਾਈਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਕੇ ਆਪਣੀ ਸਰਕਾਰ ਬਣਾਈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਤਾਂ ਆਊਟਕਾਸਟ ਮੀਨਸ ਐਕਸਾਈਲ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੈਗਾ ਜੀ ਤੁਹਾਡਾ ਇੰਪੈਚੁਅਸ। ਇੰਪੈਚੁਅਸ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈਗਾ ਜੀ ਰੈਸ਼, ਮਤਲਬ ਕਿ ਹੇਸਤੀ, ਮਤਲਬ ਕਿ ਬਹੁਤ ਹੀ ਜਲਦਬਾਜ਼ੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਕੁਝ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਕਰਨਾ। ਐਕਚੁਅਲੀ ਵਰਡ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਇੰਪੇਸ਼ੈਂਟ ਨਾਲ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਪੇਸ਼ੈਂਸ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੁੰਦਾ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਧੈਰਿਆ ਰੱਖਣਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਇੰਪੇਸ਼ੈਂਸ ਜਾਂ ਇੰਪੈਚੁਅਸ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈਗਾ ਜੀ ਜਲਦੀ ਜਲਦੀ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਰੈਸ਼ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਕਰਨਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੈਗਾ ਜੀ ਤੁਹਾਡਾ ਬੋਇਸਚਰਸ। ਬੋਇਸਚਰਸ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜੀ ਮਤਲਬ ਕਿ ਆਕੜ, ਠੀਕ ਹੈ, ਜਾਂ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਫੜੀਆਂ ਮਾਰਨੀਆਂ, ਠੀਕ ਹੈ, ਵੋਸੀਫੈਰਸ ਇਹਦਾ ਆਂਸਰ ਆਏਗਾ ਜੀ, ਠੀਕ ਹੈ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੈਗਾ ਤੁਹਾਡਾ ਬਰਜਨ। ਬਰਜਨ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਨਕਰੀਜ਼ ਹੋਣਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਦੈਨ ਇੱਥੇ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਜੀ ਉਹਦਾ ਆਂਸਰ ਹੈ ਮਲਟੀਪਲਾਈ, ਇਨਕਰੀਜ਼ ਹੋਣਾ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਦਾ, ਬਰਜਾਨਿੰਗ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਆਪਾਂ ਵਰਡ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਮਲਟੀਪਲਾਈ। ਡਾਊਂਟਲੈਸ ਦਾ ਮਤਲਬ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਸੀਗਾ ਫੀਅਰਲੈਸ, ਠੀਕ ਹੈ। ਅਤੇ ਡਾਊਂਟਿੰਗ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈਗਾ ਜੀ ਇੰਟੀਮੀਡੇਸ਼ਨ, ਡਰ, ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਮਾਹੌਲ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਕਰਨ ਲਈ ਡਰ ਲੱਗ ਰਿਹਾ, ਡਾਊਂਟਿੰਗ ਜਾਂ ਇੰਟੀਮੀਡੇਟਿੰਗ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੈਗਾ ਜੀ ਅਬੈਸ਼। ਅਬੈਸ਼ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈਗਾ ਹਮੀਲੀਏਸ਼ਨ, ਠੀਕ ਹੈ, ਹਮੀਲੀਏਸ਼ਨ, ਜਾਂ ਫਿਰ ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਕਿ ਮੋਕਰੀ ਕਰਨਾ, ਠੀਕ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਮਤਲਬ ਕਿ ਉਹਦਾ ਮਜ਼ਾਕ ਉਡਾਉਣਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੈਗਾ ਜੀ ਗੋਰਜੀਅਸ। ਗੋਰਜੀਅਸ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈਗਾ ਜੀ ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਸਪਲੈਂਡਿਡ, ਠੀਕ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਹੀ ਵਧੀਆ ਜਾਂ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸੋਹਣਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਦੈਨ ਨੇਟਿਵ। ਨੇਟਿਵ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈਗਾ ਜੀ ਤੁਹਾਡਾ ਐਬ ਓਰੀਜਨਲ, ਮਤਲਬ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਉੱਥੋਂ ਦੇ ਓਰੀਜਨਲ ਲੋਕ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਠੀਕ ਹੈ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੈਗਾ ਸਪੋਰੈਡਿਕ। ਸਪੋਰੈਡਿਕ ਦਾ ਮਤਲਬ ਆਪਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ ਜੀ, ਜਿਹੜਾ ਰੈਗੂਲਰ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਇੰਟਰਮੀਟੈਂਟ, ਇਰੈਗੂਲਰ ਹੋਵੇ, ਠੀਕ ਹੈ। ਡਾਇਆਬੋਲੀਕਲ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈਗਾ ਜੀ ਈਵਲ ਮਾਈਂਡਡ, ਠੀਕ ਹੈ, ਅਨਪਲੀਜ਼ੈਂਟ ਹੋਣਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਇਹ ਵਰਡ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ ਫੈਂਡਿਸ਼, ਠੀਕ ਹੈ, ਈਵਲ ਮਾਈਂਡਡ ਹੋਣਾ ਜਾਂ ਫਿਰ ਅਨਪਲੀਜ਼ੈਂਟ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਕਰਨਾ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੈਗਾ ਜੀ ਲੋਥ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੁੰਦਾ ਰਿਲਕਟੈਂਟ, ਮਤਲਬ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਅਪਣਾਉਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਰਿਲਕਟੈਂਟ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਐਗਰੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ, ਠੀਕ ਹੈ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੈਗਾ ਜੀ ਪਰਕੋਲੇਟ। ਪਰਕੋਲੇਟ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਸੀਪ ਕਰਨਾ, ਠੀਕ ਹੈ, ਮਤਲਬ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਪੋਰਸ ਥਿੰਗ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਨਾ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਸੁਰਾਖ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਸੀਪ ਕਰ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਇਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਪਰਕੋਲੇਟ ਕਰਨਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਤਾਂ ਆਨਸਰ ਹੈ ਸੀਪ।
उस तो बाद है जी इंट्रेपिड। इंट्रेपिड का मतलब होंगे जी ब्रेव, ठीक है। मतलब इतों तुम एवं याद कर सकते हो इनट्रैप, ट्रैप के होके भी तुम खुश हो, ठीक है। दैट इज़ ब्रेव। इनक्रैडिबल का मतलब होंगे जी अनबिलीवेबल, जिम्मे आप कह दें इनक्रैडिबल इंडिया, ठीक है। तो अनबिलीवेबल मतलब कि बहुत यह जी चीज़ जिन तुम कहीं इमेजिन नहीं किया। कंटैंप्ट का मतलब होंगे कि तुम गुस्ताखी करनी है किसी के, उस सम्मान के, जिम्मे कंटैंप्ट ऑफ कोर्ट कह दें। तो इतने रियल मीनिंग जो है जी और हेटड यूज़ हो रहा है। नेक्स्ट है जी ट्रांजिशन। ट्रांजिशन का मतलब होंगे चेंज फेज, ठीक है। ट्रांजिशन होना, चेंज होना या फिर फ्लैक्सीबल होना। कोलेट का मतलब पहला भी आप पुरानी वीडियोज की जी गैदर करना। इम्परकनियस का मतलब है जी पुअर, जिद को बहुत घट पैसा हो, घट मनी हो, ठीक है। उस तो बाद है जी ब्रस्क। इस वर्ड बारे आप पुरानी वीडियो पढ़ चुके हैं। अगर तुम पुरानी वीडियोज देखी तो प्लीज़ कमेंट सैक्शन कमेंट करके दसो जी ब्रस्क का मतलब की होंगे। उस तो बाद है जी डिलेंटेड, ठीक है। यदा मतलब ये होंगे कि जो परसन काम करने के एक्सपीरियंस नहीं है, ठीक है, यानी कि एमेच्योर। बलियरी मीनिंग भी आप पुरानी वीडियोज की हैं, प्लीज़ कमेंट करके दसो, ठीक है। उस तो बाद है जी कॉमिसरेशन, मतलब कि मिसरी तो मतलब कि अगर किसी बंदे नूं दुख है, कॉमिसरीज का मतलब तुसी उहदी मिसरी नूं, उहदे दुख नूं समझदे हो, ठीक है। सिंपथी देना। कैटरैक्ट का मतलब होंदा पार्शियल लेंस, आप कैटरैक्ट सर्जरी तो भी समझ सकते हैं, ठीक है। जिहड़े आप आईज की सर्जरी करवाने तो लेंस जिहड़ा है बलरी हो जाता है, इस करके आप कैटरैक्ट सर्जरी बोलते हैं क्योंकि ठीक करवाना होंदा पार्शियल लेंस, ठीक है, जिहदी मतलब कि जो ट्रांसपेरेंट नहीं है बिल्कुल। लॉन्च का मतलब होंदा लेजी तरीका, ठीक है, जिवें आप कहते जी लॉन्च बैठे आराम नाल। ट्रिवियल मैटर्स होंगे मतलब कि जोड़े इंपॉर्टेंट नहीं है, अनइंपॉर्टेंट मैटर्स, ठीक है। एग्जीजेंसी का मतलब होंगे जी एमरजेंसी। उस तो बाद है जी गास्टली, इन्ह का मतलब है गया, अगर गास्टली वर्ड का मतलब क्या सीगा जी, अपेलिंग, यस, हॉरिफिक, ठीक है। मतलब कि जोड़ा कि थोड़ा टेरिबल टाइप का होवे, हॉरिफिक, ठीक है जी। उस तो बाद है जी ऑटियस। ऑटियस का मतलब है कि अननेसैसरी, जोड़ा कुछ ज़्यादा प्रैक्टिकल जिदा यूज़ नहीं होंगे, ठीक है। मतलब कि एम ही फालतू जी चीज़ है ऑटियस। उस तो बाद है जी एक्यूस। एक्यूस का मतलब है जी तुसी एग्री तो कर दो किसी चीज़ नाल, बट थोड़ा जा रिलक्टेंट है, ठीक है। मतलब कि पूरी तरह उन्होंने एक्सैप्ट नहीं कर पा रहे, एग्री टैसिकली, ठीक है जी। उस तो बाद है जी थोड़ा अगेन ए वर्ड मैं करवा चुका हूँ इसी वीडियो के, अगर वीडियोज़ ध्यान नाल देख रहे हो तो प्लीज़ कमेंट करके दसो जिहदा की मतलब है। इक्यूमेनिकल पुरानी वीडियो आप डिस्कस कर चुके हैं, इन्हों भी कमेंट सैक्शन कमेंट करके दसो। डायफेनस बारे भी आप डिस्कस कर चुके हैं जी, कैंटेंक्रस बारे भी, कनंड्रम बारे, पूरी स्लाइड जी है ये बारे आप पहले डिस्कस कर चुके हैं, प्लीज़ कमेंट सैक्शन कमेंट करके दसो। उस तो बाद है जी जिहड़ा आप वर्ड करना है शरैट, इहदा मतलब होंदा जी कॉमेडी, ठीक है, मौकरी करना किसी नूं, ठीक है, द फार्स, ठीक है। उस तो बाद है जी डिसेंबल, कमेंट सैक्शन कमेंट करके दसो, ये वर्ड आप पुरानी वीडियो कर चुके हैं जी। क्रचिटी भी डिस्कस कर चुके हैं, इलैक्ट्रिकल भी डिस्कस कर चुके हैं जी। टेडियम, टेडियम का मतलब होगा इन टैंडम, ठीक है, मतलब कि एक लाइन के बीच होना, ठीक है, ये भी आप पहला डिस्कस कर चुके हैं। उस तो बाद है जी इनजेनुअस बारे भी डिस्कस कर चुके हैं, इनडिफेटिगेबल बारे भी कर चुके हैं जी, ठीक है। आप जो नैक्सट वर्ड इतने डिस्कस करना वह है जी कॉम्पलेसेंट। कॉम्पलेसेंट का मतलब होंगे समग, समग का मतलब होंगे सैल्फ सैटिस्फैक्शन, ठीक है, मतलब अपने आप के ही रहना या फिर अपने आप में ही जो तुम कर रहे हो तो सैटिस्फाइड है, थोड़ा फालतू लोगों को कोई मतलब नहीं है। उस तो बाद है जी नार्सिसिस्ट, यदा भी मतलब होंगे ईगोइस्ट होना, अपने आप च अहंकार होना, जो तुम कर रहे हो सही है। हॉरी का मतलब होंगे, हॉरी का मतलब होंगे ओल्ड, ठीक है, जो चीज़ इरेलीवेंट जी हो चुकी है, ठीक है, अभी कोई यूज़ नहीं है, ठीक है, उसमें तुम की बोलते हो हॉरी। उस तो बाद है जी इग्नोमिनी। इग्नोमिनी का मतलब भी है ह्यूमिलिएशन होना, ठीक है, ह्यूमिलिएशन कह सकते हो, ठीक है। ह्यूमिलिएशन का मतलब यही है कि तुम पब्लिक मौकरी होना, ठीक है, शर्मिंदा महसूस करना। नैक्सट है जी एग्जैम्पलर बारे भी इतने नहीं डिस्कस करना। नैक्सट है जी जैटिसन। जेटिसन का मतलब होंगे किसी चीज़ को डंप करना, थ्रो करना, ठीक है, गेर देना। उस तो बाद है जी थोड़ा क्रीडेंस। क्रीडेंस बारे डिस्कस करते हैं जी आप। इस वर्ड का मतलब होंगे जी असैप्टेंस, ठीक है,
नेक्स्ट वर्ड हैगा जी थोड़ा डिसल्टरी, आप पहला ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं जी। हाँ जी, इस वर्ड का मतलब दसो एमोलियंट, वेरी इंपोर्टेंट वर्ड, ठीक है, बहुत बार रिपीट किया जा चुका है जी पेपर के, यदा मतलब होंगे जी पैलीएटिव। की मतलब होंगे जी तो पैलीएटिव। उस तो बाद है जी एब्रोगेट करना, ठीक है, एब्रोगेट मतलब रिवोक करना, ठीक है। डिवायस यदा मतलब होंगे जी किसी चीज़ में डिसीटफुल करना, मतलब कि धोखा देना, जो चीज़ ओरिजिनल है वो चीज़ ना शो करना, ठीक है। उस तो बाद है जी इनेन, इनेन का मतलब होंगे पॉइंटलैस, मतलब कि स्टूपिड तरीके गल करना, जिदा कोई सिर पैर नहीं है, ठीक है, गल का फालतू गल करना। जॉन्टी का मतलब होंगे जी चीयरफुल, खुशनुमा रहना। उस तो बाद आप जो वर्ड डिस्कस करना है, एक्चुअली जो मैं वर्ड छड़ रहे हैं जो आप पुरानी वीडियो डिस्कस कर चुके हैं, रिपीटेड वर्ड्स ने, ठीक है। उस तो बाद है जी पॉन्टिफिशियल, पॉन्टिफिशियल का मतलब की है जी थोड़ा प्री डोमिनेंट, इतने गलत है जी सॉरी, प्री डोमिनेंट मतलब कि अपने आप के विच की है अपर साइड, अपने आप में शो करना, ठीक है, कि तुसी ही सारा कुछ हो, ठीक है। मैनक्विन वर्ड इंपॉर्टेंट है जी, अगर तुसी कदे क्लॉथ शॉप के विच गए हो तो बाहर डमी जी लगी होंगी है, ठीक है, जिन्हों कपड़े वगैरह पा के दिखाया होंगे, ठीक है, मैनक्विन होंगे डमी जिन्हों बोल देने। तो ये वर्ड सके जी अपने, इस दे नाल ही अपने सिनोनिम्स कंप्लीट हो चुके हैं। जेडे वर्ड्स मैं छड़े हुए हैं ये तुम कमेंट सैक्शन कमेंट करके दसना, अगर तुम पुरानी वीडियोज़ देख रहे हो तो थोड़ा इन्हों के मतलब जरूर पता होंगे। अपनी एक वीडियो रहेगी एंटोनिम्स डिस्कस करांगे जी आप, ठीक है, तो उस दे नाल थोड़े प्रीवियस ईयरस जिहड़े पंजाब के पेपर होंगे हैं उन्होंने लिए सिनोनिम्स एंटोनिम्स डिस्कस हो चुके हैं जी। एटलीस्ट पहला इन्ने कर लो, उस तो बाद कोई हैवी बुक उठाइयो, ठीक है, जिदे विच 2-3 हज़ार वर्ड सिनोनिम्स एंटोनिम्स दे रखे होंगे। अगर वीडियोस अच्छी लग रही हैं प्लीज़ लाइक शेयर तो कमेंट कर दियो जी, अदरवाइज थैंक यू फॉर वॉचिंग द वीडियोस।